أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاء أليس في جهنم مثوى للكافرين والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم برادران عزیز سورہ عنکبوت کا یہ آخری رکوع ہے جو میں نے ابھی تلاوت کیا ہوں اس سے پچھلے درس میں اللہ رب العزت نے ہجرت سے متعلق آیات بیان فرمائی جس کی تشریح اور تفصیل میں نے آپ کے سامنے پچھلے اتوار کو عرض کی تھی اس میں ایک دو باتیں بنیادی طور پر بتانے سے رہ گئی تھیں وہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں پچھلے درس میں نے یہ عرض کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اگر دین کے خاطر ہجرت کی جائے اور ہجرت بھی دار الاسلام کی طرف کی جائے مسلمانوں کے ملک کی طرف کی جائے تو اس کا بڑا اجر و ثواب رکھا ہے بڑی برکتیں رکھی ہیں اور یہ بات قرآن کریم میں آئی میں نے پچھلے اتوار کو عرض کی تھی کہ اللہ تعالیٰ اس سے بہتر گھر عطا فرماتے ہیں ہجرت کے بعد اس سے زیادہ کشادہ اور اچھی رہائش عطا فرماتے ہیں لیکن اس وقت جو ہمارے ہاں جو موجودہ سلسلہ ہے ایک بڑی تعداد ہمارے ملک کی مسلمانوں میں خود پاکستان میں اپنے ملک کو چھوڑ کر غیر مسلم ممالک کی طرف ہجرت کرنے کا ایک عام رواج ہے کوئی امریکہ جاتا ہے کینیڈا جاتا ہے یورپ جاتا ہے یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ گناہ ہے گناہ تو نہیں ہے لیکن اس میں اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ جن کے بچے باہر جا رہے ہیں پڑھنے کے لیے یا ملازمت کرنے کے لیے ان کے دین اور ایمان کی حفاظت کا ان کے ماں باپ نے کیا سوچا اگر دین اور ایمان کی حفاظت کا کوئی انتظام وہاں نہیں ہے اور یہ اندیشہ ہو کہ بچہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہاں یونیورسٹیوں کے ماحول میں لگ کر تعلیم کے ماحول میں لگ کر ایک آزادانہ ماحول ہے ہر طرح کی اخلاقی خرابیاں بھی وہاں موجود ہیں اس کے ساتھ اگر بیٹا جائے گا یا بیٹی پڑھنے جائے گی اس کے دین ایمان کا اور اخلاق کا کیا بنے گا اگر یہ اندیشہ ہے کہ اس کے دین ایمان بگڑ جائے گا تو ایسے صورت میں اپنے بچوں کو باہر بھیجنا حرام ہے کیونکہ تعلیم تو حاصل ہو گئی لیکن کیا وہ مسلمان بھی رہا بچہ کیا وہ اپنے دین اور ایمان پر قائم بھی رہا ایسا ہونا ان لوگوں کے لیے تو ممکن ہے جن کی یہاں پر بڑی مضبوط دینی ماحول میں تربیت ہوئی ہو یا
वहां पर जहां भेजा जा रहा है उनकी निगरानी का मुकम्मल इंतजाम हो। जैसे कोई इंसान अपने बच्चों को भेजे तो चलो जी वहां ताया है, चचा है, कोई रिश्तेदार है जो बच्चों पर नजर रख ले, अगरचे वो भी कोई आसान काम नहीं वहां के माहौल में, लेकिन उस बच्चे की निगरानी कौन करेगा? दीनी माहौल से वो बेटा जुड़ेगा नहीं जुड़ेगा, क्या सूरत हाल पेश आएगी? ये मसला बड़ा पेचीदा है इस वक्त हमारे मुसलमानों का। मेरा कई मरतबा इन ममालिक में जाने का इत्तफाक हुआ तो मैंने बहुत सारे ऐसे घराने देखे जहां इसी तरीके से लड़के पढ़ने चले गए वहां और उन्होंने शादियां वहां ईसाई लड़कियों से कर ली, किसी ने यहूदियों से कर ली, किसी ने सिख से कर ली, किसी ने हिंदुओं से कर ली, और उसके बाद जो बच्चे हुए वो बच्चे मां के साथ बाकायदा चर्च जाते हैं, बाकायदा चर्च जाते हैं। एक मरतब हम एक मुल्क में थे इन्हीं यूरोप के, तो हम मोटरवे पे सफर कर रहे थे तो बर्फबारी की वजह से मोटरवे जाम हो गई, बिल्कुल पैक हो गई, रात का रात हो चुकी थी। तो हमारे दोस्तों ने कहा कि करीब में बिल्कुल बराबर में एक छोटा सा शहर है, वहां हमारे एक दोस्त है, रात वहां गुजार लेते हैं। उससे बात की, उसने कहा मैं तुम्हारे पास पहुंच रहा हूं, आप फलानी जगह पहुंच जाओ। तो सफर तो कर नहीं सकते थे, हमने सोचा कोई होटल ले लो, उसने कहा जी मेरा घर है, हम वहां चले गए। रात को उसके घर में पहुंचे, उसकी बीवी मैके गई हुई थी अपने भाइयों वगैरह के यहां, कहां वो साथी अरब थे, पता नहीं कौन से मुल्क के थे मुझे याद नहीं, लेकिन अरबी बोलते थे। खैर उनके घर में हम चले गए रात गुजार, खाली घर था। अच्छा, हमसे बड़ी अच्छी तरह वो पेश आया, बातें भी अरबी में करता रहा, सब कुछ हुआ। अब हमने चूंकि नमाज भी पढ़ी थी ईशा की, हमने कहा चलो ईशा की नमाज पढ़े। अब जहां नमाज पढ़ने को रुख करें तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की मूर्ति रखी हुई, हमें ये शुबा हुआ कि ये शायद अरब तो है लेकिन ईसाई है, मुसलमान नहीं, वरना इतनी मूर्तियां हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की क्यों होंगी। खैर रात गुजारी, सुबह वो आए, हमने पूछा खैर खबर पूछी, बातों बातों में पूछा कि भाई आप मुसलमान हो? उसने कहा मैं मुसलमान हूं, फलाना मुल्क मेरा है, मेरे बाबा मुसलमान है। तो हमने कहा ये तुमने ये घर में क्यों रखी हुई है मूर्तियां, तो मुसलमान नहीं रखते, ये तो ईसाई रखते हैं। उसने कहा कि मेरे असल में जब मैं यहां पढ़ने आया था यूनिवर्सिटी में, तो उस वक्त तो मैं बिल्कुल कंवारा था, अकेला था, लेकिन यहां रहकर मेरी ताल्लुक हो गया, उसके बाद मैंने उसी लड़की से शादी कर ली, वो ईसाई थी, वो मुसलमान हो ही नहीं सकी। अब मेरे जो बच्चे हैं वो मेरी बीवी अपने मेरे बच्चों को हर इतवार को चर्च लेके जाती है, तो मेरी बच्चे सारे भी ईसाई हैं और बीवी भी मेरी ईसाई है। तो ये जो घर में आपको मेरे माहौल नजर आ रहा है ये इसलिए, और उसकी वजह ये कहते हैं कि मुझे कुछ पता ही नहीं था अपने दीन मजहब का, मैं तो कम उम्र में इधर आ गया, यहां शादियों को यही रह पड़ा, उससे खत्म। अब गए थे तालीम के लिए या गए थे डॉलर और पौंड कमाने के लिए, ईमान कमा के बैठ गए। अगली पूरी जनरेशन आप अंदाजा कीजिए, अंदाजा नुकसान का अंदाजा तो लगाइए, पूरी नस्ल आइंदा वो या तो किसी की ईसाई बन गई, किसी की हिंदू बन गई, किसी की कुछ बन गई। ये एक आम सिलसिला। लंदन में हमारे एक जानने वाले, उन्होंने अपने किसी का जिक्र किया तो उनकी बेटी है, उसने किसी हिंदू से शादी कर ली, निकाह ही नहीं होता। कहां निकाह कहां होता है, शादी होती कहां है, निकाह ही नहीं हुआ। अब अंदाजा कर लीजिए आगे फिर जो औलाद है वो क्या है, किस तरह है। तो हिजरत करना दीनी जरूरत के लिए, दीन बचाने के लिए, साहबा इकराम पर हिजरत फर्ज हुई थी, मुसलमानों ने हिंदुस्तान से पाकिस्तान हिजरत के अपना दीन बचाने के लिए, वो हिजरत तो हिजरत है। लेकिन ये जो मसले हैं, अपने मुल्क छोड़कर दूसरे मुल्क में चले जाना मुलाजमत के लिए, पढ़ने के लिए, फिर वहीं रह पड़े, इसमें मां बाप का बड़ा बुनियादी किरदार है कि अपने बच्चों को मत भेजें इस तरीके से। एक नहीं, लातादाद, अनगिनत, सैकड़ों नहीं हजारों की तादाद में मुसलमान बच्चे बच्चियां वो हैं
जो मां बाप के साथ वहां रहते हुए भी उन्होंने गैर मुस्लिमों में शादियां की है, क्योंकि आप जबरदस्ती नहीं कर सकते उस माहौल में। इसलिए कुफ्रिस्तानों में जाने से पहले और ऐसे माहौल में जाने से पहले जहां वक्ती तौर पर बड़ी चमक दमक नजर आती है, यह सोच लेना चाहिए कि हमारी अगली नस्लों का बनेगा क्या। अगर तो उसकी कोई तरबियत है या तरबियत कोई इंतजाम है वो तो एक अच्छी बात है। ऐसी भी मिसालें कि अच्छे बिल्कुल आजाद माहौल लोग गए थे वहां जाके बदल गए, जैसा माहौल मिल गया कोई मस्जिद से वाबस्ता हो गया, कोई जमात से तबलीगी जमात से वाबस्ता हो गया, तो अल्लाह ताला ने उनके दिन भी पलट दिए, ऐसा भी हुआ। लेकिन ऐसा भी बकसरत होता है जो मैं अर्ज कर रहा हूं। ये अमूमन माहौल उन लोगों के साथ होता है जिनके बच्चे बाहर चले जाते हैं और उनकी यहां भी और वहां भी कोई दीनी तरबियत का इंतजाम नहीं होता, दीनी माहौल का इंतजाम नहीं होता। जो मुसलमान जाएं क्या जाएं या वहां रहते हों, उनको अगर अपने बच्चों का दीन बचाना है, अपना दीन बचाना है, अपने बच्चों के अखलाक बचाने, अपने बच्चों की मजहबी तरबियत बरकरार रखनी है, इसके अलावा कोई चारा नहीं है कि अपने आप को वहां किसी मस्जिद और तब जमात के साथ वाबस्ता रखें। जब तक आप जमात के साथ और मस्जिद के साथ या किसी मदरसे के साथ अपने आप को वाबस्ता नहीं करेंगे, दीन और ईमान के बिगड़ने का बड़ा सख्त अंदेशा है और इसका तजर्बा हो रहा है। इसलिए हिजरत के साथ इन बातों का ख्याल रखना भी जरूरी है। फिर आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, वमा हाजिहिल हयात दुनिया इल्ला लहु व लाएब। क्या दुनिया के पीछे पड़े हो, क्या है दुनिया सिवाय खेल तमाशे के, दुनिया कुछ भी नहीं। जैसा खेल होता है ना, जब कोई मैच हो रहा हो बड़ा शोर शराबा होता है कि साहब इंडिया पाकिस्तान का फाइनल मैच हो रहा है, पूरी दुनिया गूंज रही है कि ना मैच होने वाला है। मैच के बाद क्या हुआ, एक दो तीन चार दिन हफ्ता दस दिन के बाद किसी को ख्याल भी नहीं आता कि क्या हुआ था और क्या नहीं हुआ। किसी से आप पूछो कब से 10 साल पहले जो फलाना मैच हुआ था, किसी को याद भी नहीं आएगा कि क्या हुआ था, हालांकि अपने वक्त में पागल बने हुए थे उसके पीछे। खेल तमाशों की तो यही हैसियत होती है, कोई उसका सर पैर नहीं होता, कोई उसका आखिरत में कोई हिस्सा नहीं होता, कोई दुनिया में भी कोई पायदार चीज नहीं समझी जाती, कोई दुनिया में खेल पायदार चीज समझी जाती। आज बड़े बड़े खिलाड़ी खेल मैच खेलते हैं, जब वो रिटायर होते हैं तो चंद एक साल के बाद दुनिया ही भूल जाती है कौन सा खिलाड़ी और कहां का खिलाड़ी, कोई पहचानता भी नहीं उसको। ना पायदार चीज है, पायदार चीज नहीं है। इसको कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, दुनिया की जिंदगी भी कोई पायदार चीज नहीं है, खेल तमाशा है। आप कोई अच्छा कर लोगे लोग वाह वाह करेंगे, बुरा कर लोगे बुरा कहना शुरू कर देंगे, कुछ देर बाद सब भूल भाल जाएंगे। कोई पायदारी नहीं, दुनिया पायदार नहीं तो दुनिया की चीजें कहां पायदार होंगी। दुनिया कोई पायदार है, कोई पायदार थी, कोई चीज दुनिया की पायदार नहीं। ये सब धोखा, कुरान करीम ने इसको एक और जगह पर फरमाया, वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। दुनिया की जिंदगी सिर्फ धोखे का सामान। धोखा क्या है, ये पैसे मिल जाएंगे साहब, शोहरत हो जाएगी साहब, फलाना हो जाएगा, ये फायदा होगा, जब वो हो जाता है बाद में इंसान भूल जाता है क्या हुआ। और फिर कितना कमा लो, कितना कमा लो, ये तो आंखों देखा हर इंसान का अपना मुशाहदा। जब मौत आती है सब छोड़ के जाना पड़ता, इंसान ना नमाज का ना रोजे का ना अल्लाह का ना जिक्र का ना हलाल ना हराम, बस पैसा कमाए जा रहे हैं। ये मालूम है कि कोई बड़े से बड़ा अमीर कबीर रईस इंसान अपने साथ सोने के और जवाहरात के संदूक लेके कब्र में नहीं उतरा, छोड़ना सब यही है। और कब छोड़ना पड़े ये भी नहीं पता कि आज कल कब सालों के बाद कितने सालों के बाद, कुछ नहीं, किसी को नहीं पता। इसलिए अल्लाह ताला फरमाते गौर करो दुनिया की जिंदगी पर, हम लोग गौर ही नहीं करते। कुरान करीम में अल्लाह ताला जगह जगह इस बात की तरफ हमें हम सबको मुतवज्जे करते हैं। अल्लाह ताला मुझे और आपको हम सबको ये बात समझ में आ जाए। फरमाया वमा हाजिहिल हयात दुनिया इल्ला, वमा हाजिहिल हयात दुनिया इल्ला लहु व लाएब। दुनिया की जिंदगी सिर्फ क्या है, खेल तमाशा, सिर्फ खेल तमाशा। इन दार अल आखिरत लही अल हयावा, और बेशक आखिरत का घर वो है हयात, वो है जिंदगी, वहां है रहना।
وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانَ, اور آخرت کا جو گھر ہے وہ وہیں پر ہے اصل زندگی, وہیں پر ہے اصل رہنا. یعنی مطلب یہ ہے کہ دنیا میں ہم سے غلطیاں بھی ہوتی ہیں, بھول چوک بھی ہوتی ہے, لغزشیں بھی ہوتی ہیں, کوتاہیاں بھی ہوتی ہیں, نیک کام بھی ہم کرتے ہیں, لیکن جو کام اگر اچھا ہو گیا اور اس کے بدلے میں اللہ نے ہم کو اگر جنت اور آخرت کا اچھا گھر رہنے کو دے دیا تو ہم کامیاب ہو گئے. باقی جس چکر کے پیچھے ہم لوگ چلتے ہیں دنیا میں, اگر وہ ناجائز اور حرام ذریعے سے ہے تو اس کا نہ دنیا میں کوئی فائدہ نہ آخرت میں کوئی فائدہ. اور بہت زیادہ وقت لگانا اس دنیا کے پیچھے, یہ بھی بیوقوفی ہے, یہ بھی حماقت. بھئی کس لیے اتنا وقت لگا رہے ہو اپنے پیچھے, اس کے پیچھے, جب اس کی چیزیں یہاں چھوڑ کر جانا ہے, اس کی چیزیں وہاں کام نہیں آ رہی, یہ دولت آپ کے وہاں کام نہیں آئے گی, اللہ یہ کہ صدقہ خیرات کرو, زکاتے دو, تو پھر کیوں اپنا وقت برباد کیا پیسے کے خاطر. اور آج ہمارے ہاں اس کو عقل مند بھی سمجھا جاتا ہے جو 24 گھنٹے پیسوں کو ہی چکر میں لگا رہا ہے, کہتے بڑا اچھا آدمی ہے, بڑا عقل مند آدمی ہے. اور جو انسان فرائض و واجبات کا خیال کرے, کہتے بڑا بیوقوف آدمی ہے, پتہ نہیں کن چکروں میں لگ گیا بےچارا. معاملہ الٹا ہے. یہ چیزیں کام آنے والی ہیں, نماز, روزہ, فرائض, واجبات, گناہوں سے بچنے کا اہتمام, یہ آپ کا آخرت کا گھر بنوانے والی چیزیں. اور جو دنیا کے وہ کام جو کہ صرف دنیا کے فائدے کے لیے ہیں, چاہے حلال ذریعے سے ہو رہے ہیں چاہے حرام ذریعے سے, وہ مال و دولت تو دنیا میں رہ جانا. فَإِذَا رَكِبُوا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لوگوں کا حال یہ ہے کہ لوگ یہ کام کرتے ہیں کہ مانتے ہیں کہ اللہ ہے ایک, یہ نہیں ہے کہ مانتے نہیں, ان کو معلوم ہے کہ اللہ ایک ہے, اور یہ بھی جانتے ہیں کہ انسان کو دنیا میں لگ کر دنیا کا انہماک آخرت سے غافل کر دیتا ہے, یہ بھی جانتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لوگوں کا یہ حال ہے کہ جب کشتی میں بیٹھتے ہیں اور کشتی نے ڈگمگانا شروع کیا, اندھیرا, پانی کی طلب, پرتلاتم موجیں خوب آنی شروع ہوئی, تب اللہ کو پکارنا شروع کیا. اللہ کو پکار رہے ہیں, یا جہاز میں بیٹھے اور جناب علی جہاز نے ہچکولے کھانے شروع کیے, باہر موسم خراب ہونا شروع ہوا, تو سب بھول گئے کہ کیا کھا رہے تھے, کیا پی رہے تھے, کیا سن رہے تھے, سب اللہ کو پکارنا شروع کیا. اور جب منزل مقصود پر پہنچے تو اتر کے نماز بھی نہیں پڑھتے کہ بھئی ابھی دیکھو کہاں تھے, کس حال میں تھے, اتر کے نماز تو پڑھ لیں. ابھی پچھلے ہفتے میرا اسلام آباد جانا ہوا تو میں واپس جب آ رہا تھا, شام کا ٹائم تھا, تو اس دن شدید بارش تھی کراچی میں, شدید بارش تھی اور سکھر سے بارش کا سلسلہ تھا. ہم سمجھتے رہے کہ روانگی نہیں ہوگی, لیکن ہو گئی روانگی, وقت روانہ ہو گیا. لیکن راستے میں پائلٹ نے اعلان کیا کہ جو موسم بہت خراب ہے, بیلٹیں باندھ کے رکھے. اب جب ہم سکھر کے قریب, بظاہر سکھر کا علاقہ تھا, وہاں سے گزرے تو چاروں طرف بجلی چمک رہی تھی اور ہمارا جہاز درمیان میں چل رہا ہے, اور وہ بھی اعلان کر رہا ہے کہ جی چائے بھی سرو نہیں ہوگی, آرام سے بیٹھے رہے بس. اب پورے جہاز میں خاموشی, سب چپ ساتھ کے بیٹھے ہوئے, کوئی بات بھی نہیں کر رہا, بس میں کہا پتہ نہیں اگلا مرحلہ ہمارا کیا آئے گا, ہچکولی بھی کھائے جہاز نے, لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں آرام سے اتار دیا, اتر گئے. میں دیکھ رہا تھا کتنے لوگ نماز پڑھنے آئے, کہ ابھی کس طرح ہم لوگ یہاں پہنچے کہ چاروں طرف بجلی ہے, زندگی موت کا ایک منٹ کا بھروسہ نہیں, اتر کر وہی اپنا بیگ پکڑا, یہ جا وہ جا, جو اندر بالکل مغرب ختم ہو رہی تھی, اس ایک کا دکھ کا چند لوگ نماز پڑھنے آئے, باقی کوئی نماز پڑھنے نہیں آئے. اب شاید گھروں میں جا کے پڑھ لی ہوگی, اللہ ہی کو خبر ہے. قرآن کریم نے اسی کو کہا ہے کہ جب کشتی ہوتی ہے نا, فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ, جب وہ لوگ سوار ہوتے ہیں کشتی میں, دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, اللہ کو خوب اخلاص کے ساتھ پکارتے ہیں, اعتقاد رکھ کے پکارتے ہیں, یا اللہ بچا دے, یا اللہ بچا دے, ہم خیریت سے پہنچ جائیں, منزل پہ پہنچ جائیں. فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ, پھر جب وہ لوگ خشکی پر پہنچتے ہیں, اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ, تو دوبارہ شرک کرنے شروع کر دیتے ہیں, دوبارہ شرک کرتے ہیں, اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں. ابھی
पुकार रहे थे, दुआएं मांग रहे थे कि या अल्लाह खैरियत से पहुंचा दे, पहुंचा दिया तो भूल गए अल्लाह। अब ये भी याद नहीं रहा कि नमाज भी पढ़नी थी कि नहीं पढ़नी थी। जिस अल्लाह ने नजात दी, जिस अल्लाह ने किसी आजमाइश में नहीं डाला, तो चलो भाई उस अल्लाह के वक्त मुकर्रर पर नमाज तो पढ़ ले, वो भी पढ़ने के लिए तैयार। कुरान करीम यही फरमा रहा है कि फलम्मा नज्जाहुम इलल बर, फिर जब उसको क्या देते हैं, खुशकी पर अल्लाह ताला पहुंचा देते हैं कश्ती के सवारों को, इज़ाहुम युशरिकून, तो क्या करने शुरू करते हैं, दोबारा अल्लाह की नाफरमानियां, दोबारा शिर्क। अल्लाह, ये इंसान का हाल है। बीमार हो गए, खूब लग गए दुआओं के ऊपर, अल्लाह ताला ठीक कर दे, या अल्लाह ठीक कर दे, या अल्लाह ठीक कर दे, अल्लाह ने शिफा दे दी, भूल गए। ये नहीं सोचते थे कि भाई कुछ दिन देर पहले तक, कुछ दिन पहले तक कैसी तकलीफ में मुब्तला थे, जरा सी कोई ऊंच नीच होती, मौत तो तैयार है, इंसान को क्या पता, ना ठीक होते कितनी तकलीफ उठाते, जब ठीक हुए दोबारा वही जिंदगी शुरू कर दी जिस जिंदगी से निकले थे। यही हाल जिंदगी के हर मरहले का, कोई किसी मुसीबत में मुब्तला हो गया, कोई किसी परेशानी में मुब्तला हो गया, मौत सामने डगमगाने लगी, नजर आने लगी कि भाई चलो भी मौत का वक्त करीब आ रहा है, उस वक्त तो खूब दुआएं, जिक्र, नमाज सब कुछ शुरू हो गया, सदका खैरात, जहां ठीक हुए हालात बेहतर हुए वही दोबारा नाफरमानी। फरमाते हैं कि पुकारने वाले वो लोग भी पुकारते हैं जो अल्लाह की मशीयत पर हर वक्त एतराज करते रहते हैं कि अल्लाह ने ऐसा क्यों कर दिया, अल्लाह ने ऐसा क्यों कर, मुसीबत में पड़े सब कुछ भूल जाता है इंसान, फिर अल्लाह को पुकारता है। गैर मुस्लिम वो भी अल्लाह को पुकारते हैं, अल्लाह का नाम लेते हैं, ईसाई भी लेगा, यहूदी भी लेगा, हिंदू भी लेगा, सब कहेंगे अल्लाह। लेकिन जब ठीक हो गए हालात, बेहतर हो गए, मुसीबत से निकल आए, मुश्किल से बाहर हो गए, फिर उसके साथ शिर्क किया, अल्लाह को भूल गए, अल्लाह के ऊपर ईमान को भी खतरे में डाल दिया, और वो जो थी नमाजें, वो जो थी, अगर मुसलमान है तो नमाजें जैसे पहले नहीं पढ़ते तब भी नहीं पढ़ते, जिक्र पहले नहीं करते थे अब भी नहीं करते, नाफरमानी पहले भी करते थे अब भी कर रहे हैं, वही जिंदगी का आवास। उसको अल्लाह ताला फरमाते फलम्मा नज्जाहुम इलल बर्र इज़ा हुम युशरिकून, फिर दोबारा शिर्क किया, लियकफुरु बिमा आतैनाहुम, वो इसलिए करते हैं, ये काम क्यों करते हैं, वो इसलिए करते हैं कि जो नेमत अल्लाह ने उनको दी है उसकी नाकदरी करते हैं, नेमतों की नाकदरी। नेमतों की नाकदरी ये भी होती है कि इंसान अपने खालिक की नाफरमानी करे, ये भी नेमत की नाकदरी है, अपने खालिक की क्या करे, नाफरमानी, नाकदरी। भाई कोई मुश्किल से निकल आए, जबान से इतना तो कह दो या अल्लाह आपका शुक्र है, इतना नहीं कह सकते हैं। बहुत सारे लोग जबान से जुमला अदा नहीं करते, मुश्किल से निकल के आ गए, कुछ ये नहीं कहेंगे कि अल्लाह आपका शुक्र है आपने इस मुसीबत से हमें निकाल दिया, बड़ी अपना सीना तान को इसी तरह, उस तो हालत खराब थी लेकिन बाद में सीना तान के रहेंगे, ये भी तो नाकदरी है ना। अल्लाह ताला को यह बात पसंद तो नहीं आती, ये चीजें इंसान के आजमाइश के लिए आती है, सेहत खराब हो जाए आजमाइश आती है, कहीं किसी मुसीबत में फंस गए अल्लाह की तरफ से आजमाइश है, अल्लाह से पनाह मांगो। उसको फरमाते हैं कि ये काम इसलिए करते हैं कि वो अल्लाह की नाकदरी करते हैं, और ये लोग अकायद शिरकिया में और अपने गुनाहों वाले अमाल में, ये दर हकीकत अपनी ख्वाहिशात की तबाह करने वाले लोग हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं चलो कोई बात नहीं, वली ये तमत्तऊ, और दुनिया में रह लो और खाओ लो पी लो ऐश कर लो, आज बच गए हो सकता है कल ना बचो, आज मुश्किल से निकल गए हो सकता है कि कल वक्त आ जाए, कभी ना कभी तो मौत के मुंह में जाओगे, कितने दिन दुनिया में जिंदा रहोगे, आज नहीं एक दफा नहीं दो दफा नहीं कुछ कभी तो वक्त आएगा, वली ये तमत्तऊ फसौफा यालमून, और रह लो मजे कर लो, फसौफा यालमून अन करीब तुमको पता चल जाए कि मौत बरहक है, आखिरत का हिसाब बरहक है, जन्नत दोजख बरहक है, ये दुनिया के मजे दुनिया की चीजें जरूर हलाल तरीके से हों उस पर अल्लाह का शुक्र करो, हराम तरीके से हों उससे बचो। अवलम यरो अन्ना जअलना हरमन आमिनो वयतखत्तफुन नास मिन हौलिहिम अफबिल बातिल युमिनून वबिनिअमतिल्लाहि यकफुरून। अल्लाह, अब फरमाते हैं कि इंसान जो दुनिया में इतना लगता है कि दुनिया के पीछे
हर वक्त उसको दुनिया की वजह से नजर ही कुछ नहीं आता। जब दुनिया बरस रही है इंसान के ऊपर तो कहां नजर आता है, न अल्लाह नजर आता है न अल्लाह का हुक्म नजर आता है। और उनसे कहो कि भाई तुम अल्लाह के दीन की तरफ आ जाओ, तो वो ये कहते हैं कि अगर हम अल्लाह के दीन की तरफ आ गए तो दूसरे लोग हमें मार डालेंगे। चुनांचे काफिर लोगों को ये कहा, अल्लाह ताला फरमाते थे, अल्लाह के नबी फरमाते थे कि भाई तुम लोग अल्लाह के ऊपर ईमान ले आओ, तो वो यूं कहते थे इन न तबिउल हुदा माका नतखत्तफ मिन अर्ज़िना, अगर हम आपकी पैरवी करने लगेंगे ना अल्लाह के नबी की तो लोग हमें हमारी जमीनों से निकाल देंगे, उचक लेंगे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं ये तो बड़ी गलत बात, ये तो तुम्हारा बहाना है, ये तो शैतानी बहाना है। आज भी लोग कहते हैं कि हमने अगर सूद छोड़ दिया तो हम तो तिजारत में बिल्कुल खत्म हो जाएंगे, हमने रिश्वत लेनी छोड़ दी तो हमारा घर का काम धंधा चलना बंद हो जाएगा। ये भी कहते थे कि हमने हिदायत में आपकी तबाह कर ली, अल्लाह के नबी की इतबा कर ली नुतखत्तफ मिन अर्ज़िना, तो हमें तो लोग जमीन से निकाल के बाहर फेंक देंगे, बिरादरी से निकाल देंगे, कम्युनिटी से निकाल देंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये सब क्या है, उजर है, कोई हकीकत नहीं है इसकी। अल्लाह ताला फरमाते हैं क्या इन लोगों ने इस बात पर नजर नहीं की कि हमने हरम के शहर, जो काफिर लोग यानी मुशरिकीन मक्का, ये तो मक्का के रहने वाले थे जहां बैतुल्ला शरीफ है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वमन, अल्लाह ताला फरमाते हैं अवलम यरु अन्ना जअलना हरमन आमिना, क्या आप लोगों ने नहीं, क्या उन लोगों ने नहीं देखा कि हमने हरम को एक अमन का गहवारा बनाया, हमने हरम मक्का को क्या बनाया, एक अमन का गहवारा बनाया, वहां अमन ही अमन है। वही तखत्तफुन नासु मिन हौलिहिम, उसके इर्द गिर्द के लोग जो हरम के आसपास की बस्तियों में रहते हैं उनको तो लोगों ने मारधाड़ करके जंगे करके अपने घरों से निकाल दिया, लेकिन अहले मक्का वो अपने घरों में जमे के जमे रहे, बावजूद ये कि अल्लाह की नाफरमानी कर रहे थे, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको तकलीफ नहीं होने दी। अफबिल बातिल युमिनून व बिनिअमतिल्लाहि यकफुरून, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्या बातिल चीजों पर तुम लोग ईमान रखते हो और अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री करते हो। मतलब कहने का यह है कि दूसरों को तो घरों से निकाल रहे हैं अल्लाह ताला, लेकिन अहले मक्का को तो नहीं निकाल रहे। अगर अहले मक्का ईमान ले आए, अहले मक्का ने अगर हिदायत की पैरवी की, तो कुफर की हालत में तो निकालना नहीं, ईमान की हालत में कौन निकालेगा उन्हें। इसलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये लोग अमन से बैठे हैं, लिहाजा ये जो कहते हैं कि हमें हलाकत का उजर है तो कोई हलाकत नहीं, जो अहले मक्का मुसलमान हुए अल्लाह ने उनको तबाह बर्बाद नहीं किया, उनको मदीना तैयबा में उससे अच्छा उससे बेहतर उनको ठिकाना दिया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मईयत दी, सबसे बड़ी बात है कि ईमान दिया, आखरत की राहत दी, रजी अल्लाह अनहुम रजू अन, सहाबाए किराम के बारे में फरमाया अल्लाह उनसे राजी वो अल्लाह से राजी, और क्या चाहिए, ईमान लाने से कोई तबाह तो नहीं हो गए, और ज्यादा अल्लाह ने उनको जमा दिया दुनिया में भी और आखिरत में भी। अल्लाह ताला फरमाते कि ये बात कहना कि हम ईमान ले आए, हमने गुनाह छोड़ दिए, तो गुनाह छोड़ने की वजह से हम तबाह हो जाएंगे, हमें बिरादरी बाहर निकाल देगी, ये सब उजरे लंग है, इसकी कोई हैसियत नहीं। अल्लाह ताला फरमाते कि फबिल बातिल युमिनून, क्या ये लोग झूठ पर यकीन रखते हैं, बातिल पर यकीन रखते हैं, वबिनिअमतिल्लाहि यकफुरून, और अल्लाह की दी हुई नेमतों का इनकार करते हैं। अल्लाह की दी हुई नेमत यह है कि जब अल्लाह ताला ने हमको देखो सेहत दी, अल्लाह ने हमको अपने पूरा इंसान अपने जिस्म का जायजा ले, अल्लाह ताला ने इंसान को एक सेहतमंद जिस्म दिया कि कितनी अल्लाह की नेमत है। अब इंसान इस सेहतमंद जिस्म को नाशुक्री में इस्तेमाल करे या अल्लाह की नेमत की नाकदरी। अल्लाह ने अच्छा शहर रहने को दिया, उस अच्छे शहर में अच्छे घर में तुम अल्लाह का हुक्म पूरा करो, वहां पर अल्लाह की नाफरमानी ना होने दो, ये अल्लाह की नेमत की कदर है। और नाशुक्री उसकी कदर यह है कि तुम नाशुक्री करो, यानी अल्लाह की दी हुई नेमतों को तुम नाजायज कामों में इस्तेमाल करो, ये अल्लाह के हुक्म की नाकदरी है। इसको हम कहते हैं अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने तुम्हें सब कुछ दिया लेकिन एक मुतालबा किया कि तुम हमारी मानकर चलो, ये मानकर चलने से तुम्हें अल्लाह ताला दुनिया में भी राहत अता फरमाएंगे और आखिरत में भी अल्लाह ताला एक राहत अता फरमाएंगे। वमन अजलम, फरमाया कौन शख्स ज्यादा जालिम होगा उस शख्स से, मिम्मन इफ्तरा अलल्लाह कदीबा, जो अल्लाह पर झूठ बांधता हो,
جھوٹا بہتان باندھتا ہو، او کذب بالحق، یا اللہ تعالی کی اور حق کی چیزوں کی تکذیب کرتا ہو اور حق کی چیزوں کو جھٹلاتا ہو. لما جاء، جب وہ حق کی چیز ان کے پاس آئے تو حق کی چیزوں کا انکار کرے، اس سے زیادہ بڑا ظالم کون ہوگا؟ اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا. بات سن رہی ہو؟ اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھنے کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ شرک کرنا. وہ یہ کہنا کہ یہ بھی خدا ہے، یہ اس نے اللہ کے بارے میں جھوٹ بولا، یہ خدا نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کوئی رب نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کوئی اللہ نہیں ہے، اللہ وحدہ لا شریک ہے، کوئی بت، دنیا کی کوئی چیز، کوئی اللہ کے برابر ہو ہی نہیں سکتی. تو شرک کرنا ہی اللہ پر جھوٹ باندھنا ہے، یا اللہ کی طرف سے نازل کردہ چیزوں کی تکذیب کرنا، اس کو جھٹلانا، یہ بھی کیا ہے؟ یہ بھی ناجائز ہے، یہ بھی ظلم ہے. اللہ نے کہا کہ یہ کام کرو، تم وہ کام نہیں کرتے. اللہ نے کہا کہ ان کاموں کو نہ کرو، انسان وہ کام کرتا ہے، نافرمانیاں کرتا ہے. تو فرماتے کہ یہ بھی در حقیقت ظلم ہے. الیس فی جہنم مثوی للکافرین، فرمایا کہ کیا الیس فی جہنم، کیا نہیں ہے جہنم کافروں کا ٹھکانا؟ مطلب یہ کہ جو لوگ اللہ کے حکم نہیں مانتے اور کفر کرتے ہیں، شرک کرتے ہیں، تو کافر لوگوں کا ٹھکانا ہے وہ دوزخ ہے. وقتی طور پر ہم لوگ کافروں سے بڑے متاثر ہوتے ہیں، غیر مسلموں سے بڑے متاثر ہوتے ہیں. میں نے کئی مسلمانوں کو یہ بات کہتے ہوئے سنا اور میں لرستا ہوں ان کے اس جملوں سے. وہ کہتے دیکھو کافروں کے بڑے مزے، جو دل چاہتا کرتے ہیں، مشکل میں تو ہم لوگ ہیں. میں ان سے کہتا ہوں کہ بھائی یہ دنیا کی زندگی، اس کو یہ کہنا کہ وہ مزے میں ہے، چند روزہ زندگی ہے، اس سے زیادہ اس دنیا کی کوئی حیثیت نہیں. قرآن کریم کی پچھلی بالکل پہلی آیت ہم نے کیا پڑھی؟ وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب، یہ ہے دنیا. تو یہ کہنا کہ ان کی کوئی زندگی، کہ ان کی بڑی مزے کی زندگی ہے، یہ ہماری نظروں کا دھوکہ ہے. دنیا میں 100% مزے میں کوئی نہیں ہوتا، یاد رکھیے گا بات، دنیا میں 100% مزے میں کوئی نہیں ہوتا. مشاکل، مشکلوں کی حیثیتیں بدلی ہوئی ہوتی ہیں. ایک آدمی کہے کہ ہم پاکستان میں رہتے ہیں، ہم تو بھائی بڑی تکلیف میں. وہ میرا بھائی جو انگلینڈ میں رہتا ہے، وہ تو بڑے مزے کی زندگی گزار رہا ہے. بھائی ٹھیک ہے، ہمیں یہاں تکلیف جس چیز کی ہے، وہاں ہو سکتا ہے کہ تمہارے بھائی کو اس چیز کی تکلیف نہ ہو، لیکن وہاں دوسرے مسائل ہوں گے. اس کے مسائل سے پاک دنیا میں کوئی جگہ نہیں، وہ صرف جنت ہے. مسائل سے پاک صرف جنت ہے. ہم نے ان مشکلوں کو دیکھ لیا جو ہمیں ہیں، اس کی مشکلوں کو تو ہم نے پوچھا ہی نہیں کہ اس کی کیا مشکلات. آپ تجربہ کر لو اپنے ان تمام لوگوں کا جو مختلف ممالک میں رہتے ہیں، ترقی یافتہ ممالک میں رہتے ہیں. ان سے پوچھو کہ بھائی تم ذرا آج اپنی مزے کی باتیں نہ بتاؤ، یہ بتاؤ تمہیں وہاں مسائل کیا ہیں، اپنے مسائل کی تکلیف بتاؤ ذرا، پھر آپ سنیے گا ان کے مسائل کیا ہیں. آپ کو اندازہ ہوگا کہ دنیا میں کوئی مزے میں نہیں ہے، نظروں کا دھوکا ہے ہمارے. مزے میں کون ہے؟ مزے میں وہ انسان ہے جس کو اللہ نے ایمان دیا اور رزق حلال دیا، قناعت دی، وہ دنیا میں مزے میں. ایمان کے ساتھ رزق حلال مل گیا، قناعت مل گئی. اس کے دل سے پوچھے اللہ نے اس کے دل کو کیسا سکون دیا. اس کی لفظوں میں میں اس کو تعبیر نہیں کر سکتا آپ کے سامنے، سچی بات بتاؤ. ایمان ہو، رزق حلال ہو اور قناعت، بس اتنے مزے میں وہ انسان ہے. بادشاہ بھی اتنے مزے میں نہیں ہے، کسی ملک کا بادشاہ اتنے مزے میں نہیں ہوگا. قناعت نہ ہو، رزق حلال نہ ہو یا ایمان نہ ہو، وہ پھر انسان تکلیف میں. اس لیے فرمایا کہ الیس جہنم مثوی للکافرین، کافروں کا ٹھکانہ دوزخ ہی ہے. مزے اگر کرتے ہوئے کسی کو دیکھ رہے ہو اور غیر مسلم ہے، اسی حالت میں اگر وہ مر گیا کفر کی حالت میں، تو دوزخ میں جائے گا. یہ دنیا کے مزے لچھے تو پہلے مرحلے پہ بھول جائے گا، پہلے مرحلے پہ ہی ذہن سے نکل جائیں گے. یہ دنیا جیسے ناپائیدار ہے نا، اس کے مزے بھی ناپائیدار ہیں. حدیث شریف میں واقعہ آتا ہے کہ اللہ تعالی آخرت میں ایک ایسے انسان کو بلائیں گے
जो इंसान दुनिया में सख्त तकलीफों के अंदर होगा, यानी जिसको कहा जाए कि उसने सिर्फ मफलूकुल हाली, परेशानी, तकलीफें, अजियतें ही दुनिया में देखी, राहत नाम की कोई चीज दुनिया में देखी नहीं, अल्लाह ताला पूछेंगे हां भाई दुनिया में कैसा वक्त गुजारा, वो कहेगा कि या अल्लाह आपको तो पता है मैं दुनिया में कैसी तकलीफों में रहा, मैंने राहत नाम की कोई चीज ही नहीं देखी, परेशानियां ही परेशानियां, परेशानियां ही परेशानियां, मैं तो दुनिया तो मेरे लिए किसी अजाब से कम तो थी ही नहीं। अल्लाह ताला फरिश्तों से कहेंगे कि अच्छा जाओ इसको लेकर जाओ जहन्नम के पास, इसको लेकर जाओ जन्नत के पास से इसको गुजारो, जन्नत में नहीं दाखिल करना, जन्नत के पास से इस तरह गुजारो कि इसको जन्नत का झोंका आ जाए, जन्नत का क्या आ जाए, झोंका आ जाए, यानी हवा का जैसे एयर कंडीशन दरवाजा खुलता है तो शदीद गर्मी में एक झोंका आता है ठंड का, आदमी उससे खुश हो जाता है, या गर्मी और तेज ठंडी हवा का एक झोंका आ जाए, फरिश्ते उसको लेकर जाएंगे उस तकलीफ ज्यादा इंसान को जन्नत के पास से इस तरह गुजारेंगे पास से कि उसको जन्नत का एक झोंका आए, वापस अल्लाह के पास लेकर आएंगे। अल्लाह ताला फरमाएंगे कि हां बताओ भाई दुनिया में कैसे वक्त गुजारा, कहते यार ना मैं तो दुनिया में कभी भूल ही गया क्या था दुनिया की तकलीफें, दुनिया की क्या तकलीफें थी, क्या परेशानियां थी, मैं तो सब भूल गया, अभी सिर्फ उसको जन्नत का झोंका लगा तो दुनिया की तकलीफें भुला गया वो। फिर अल्लाह ताला बुलाएंगे उस इंसान को जो दुनिया में हर तरह की नेमतों में था, माल असबाब ये वो जो होता है सब था, अल्लाह ताला पूछेंगे हाँ भाई दुनिया में कैसा वक्त गुजरा, कहते हैं अल्लाह दुनिया में बड़े मजे मेरा, पैसे भी थे, दौलत भी थी, सेहत भी थी, मजे भी थे, ये भी था और वो भी था। अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाएंगे जाओ इसको जरा दोजख का झोंका दिला दो, दोजख में ना डाल बाहर से झोंका दिखा लेके आ, और फरिश्ते उसको लेके जाएंगे, उसको बाहर से दोजख के बाहर से बस उसको एक झोंका आएगा, फिर वापस लेकर जाएंगे। अल्लाह ताला पूछेंगे हाँ भाई दुनिया में कैसे वक्त गुजारा, कहे अल्लाह मैंने तो राहत नाम की कोई चीज ही नहीं देखी, राहत किसको कहते हैं, सुकून किसको कहते हैं, मैं तो इतना परेशान हो गया दोजख का झोंका देख। तो ये दुनिया की तकलीफें, ये दुनिया की राहतें, ये दुनिया की नेमतें, नेमतें हैं, जरूर शुक्र अदा करना, नाशुक्री नहीं करनी चाहिए, जरूर शुक्र अदा करें हलाल तरीके से, लेकिन है नापायदार, कहने की बात यह है नापायदार, इनकी कोई पायदारी नहीं, आज अच्छी है कल खराब, आज है कल नहीं है, यही हाल इंसानों का आज दुनिया में कल नहीं है, कुछ दिनों बाद हर आदमी भूल जाता है आने वाले, सब दुनिया की चीजें नापायदार है, यही बात बयान फरमा रहे अल्लाह ताला कि देखो दुनिया के पीछे इतना दिल मत लगाओ कि अल्लाह को भूल जाओ, अल्लाह के हुक्म को भूल जाओ, गुनाहों की ऐसी लतें मत लगाओ कि अल्लाह ताला नाराज हो जाए, जिन चीजों के पीछे तुम लगे हो ये नापायदार हैं, सब चीजें खत्म होने वाली है, हर चीज आरजी है दुनिया में, कोई आपकी तारीफ करे आप बहुत अच्छे आदमी हैं साहब आपने इतने अच्छे अच्छे काम किए, हाँ भाई अल्लाह का शुक्र है अल्लाह का अल्हम्दुलिल्लाह है, लेकिन याद रखो यह है नापायदार, तारीफ भी नापायदार है, आदमी भी नापायदार है, इंसान के घर की चीजें भी नापायदार हैं, शोहरत भी नापायदार है, अभी कोई मुखालिफ पैदा होगा सारी शोहरत भुला देगा आपको, क्या है दुनिया में उल्टा सीधा सब चलता है दुनिया में, इसलिए दुनिया ऐसी चीज नहीं कि इंसान उसके खातिर अपनी आखिरत को बर्बाद करे। अल्लाह ताला ने पहली आयत जो अभी हमने पढ़ी उसमें यही फरमाया कि दुनिया की जिंदगी सिर्फ खेल तमाशा है, वमल व इन्नत दारल आखिरत लहियल हैवान, और आखिरत का घर ही वो क्या है, वो जिंदा रहने वाली चीज है, बाकी रहने वाली चीज है, उसको बर्बाद करके दुनिया को बनाने वाला बेवकूफ है परले दर्जे का, आखिरत के घर को बर्बाद करके आखिरत को घर को की फिक्र किए बगैर दुनिया को बनाने वाला वो बेवकूफ इंसान है। काश हमें अल्लाह ताला ये बात हमारे दिलों में बिठा दे कि होता है ना, देखें हम अपनी दुनिया में के कामों में अपनी कुछ चीजें हमारी तरजीहात में शामिल होती हैं, प्रायोरिटीज होती हैं हमारी कि भाई ये काम तो हमें करना ही करना, घर है
हमारा कारोबार है या घर है या मुलाजमत है, ये हमारी तरजीहात हैं, है ना। इधर उधर के सारे काम जो हैं हमारे इस तरह होने होते हैं कि भाई ये दो चीजें हमारी मुतासिर ना हो, है कि नहीं। भाई आदमी का घर खराब नहीं होना चाहिए, घर का माहौल खराब ना हो, कारोबार या मुलाजमत है वो खराब ना हो, वो सही हो। फिर तफरी करनी है तो फारिग वक्त में तफरी भी कर ली, मिलना जुलना है तो चलो फारिग वक्त में मिलजुल भी लिए, कहीं खरीदारी के लिए जाना है, ये इन दोनों कामों के ऊपर हर इंसान की तरजीहात होती है ना। अगर कोई इंसान अपनी तरजीह ना बनाए, किसी चीज को फोकस ना करे और जो दिमाग में आया कर गुजरा, उसका सब खराब हो जाता है, दुनिया की हर चीज बिगड़ जाती है उसकी, न मुलाजमत बाकी रहती है, न कारोबार बाकी रहता है, न घर का निजाम सही चल पाता है, घर भी खराब हो जाता है। होते हैं बहुत सारे लोग, परवाही नहीं करते लेकिन रोते हैं सर पकड़ के कि हमने ये क्या किया अपने साथ। इसी तरह अल्लाह के नेक बंदे, उनकी मिसाल दूंगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत सहाबा इकराम रजी अल्लाह अन्हुम अजमईन, काम ये भी सब करते थे, दुनिया भी करते थे, मुलाजमत भी करते थे, तिजारत भी करते थे, शादियां भी करते थे, बीवियां भी थी, बच्चे भी थे, शादियां सब कुछ था, लेकिन आखिरत की बुनियाद पर नहीं। इनका पहला टारगेट क्या होता था? आखिरत। जो करना है आखिरत को सामने रख के किया, घर को बनाया, कारोबार किया, तिजारत की, हुकूमत की, सियासत की, बच्चों को रख पाला, सब किया, लेकिन जिसको हम कहते हैं कि उनका फोकस किसके ऊपर था? आखिरत के ऊपर। आखिरत की दुनिया, आखिरत का सौदा करके दुनिया का कोई काम नहीं किया। अकलमंद लोग थे, सबसे अकलमंद लोग थे जिन्होंने कभी अपने आखिरत के ऊपर कोई सौदेबाजी नहीं की। हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह का जुमला बड़ा मशहूर है, सफर से वापस आए, हर वो सफर खिलाफत थी ना, खिलाफत का मतलब होता है तमाम बिलाद इस्लामिया की एक का एक बादशाह, और सफर भी हमारे यहां की तरह जहाजों के और बड़ी आरामदेह गाड़ियों के नहीं थे, बल्कि घोड़े की पुश्त के ऊपर सवार होकर सफर होता था, तकलीफ देह सफर, और बादशाहों के खानदान के आदमी थे, खानदानी बादशाह चले आ रहे थे, और इतने एडवांस थे अपने वक्त के, इतने फैशनेबल थे कि नौजवानों में ये एक आइडियल थे कि हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज जो खुशबू लगाएंगे लोग वो खुशबू लगाने की कोशिश करते थे, जो वो कपड़े पहनते थे नौजवान लड़के उनको उनके कपड़े पहनते थे, जिधर से गुजर जाते थे एक एक घंटे बाद तक वहां से महक खत्म नहीं होती थी, ऐसी जनाब शान और शौकत वाली जिंदगी खिलाफत खलीफा बनने से पहले। जब खलीफा बने ऐसा दुनिया को छोड़ा, ऐसा दुनिया को छोड़ा और ऐसी लोगों की खिदमत में लगे हैं कि वो जोहद इख्तियार किया कि वो भी दुनिया ने नहीं देखा हो। इसलिए हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के जमाने को खिलाफत राशिदा के साथ जोड़ते हैं, खिलाफत राशिदा के साथ जोड़ा जाता है। हजरत उमर, हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान, हजरत अली रजी अल्लाह उन्हों के जमाने के साथ इनको जोड़ते हैं, इनके दौरे को ऐसा जोहद इख्तियार, बिल्कुल माली तौर पर बिल्कुल निचली सतह पर आ गए थे, क्योंकि कारोबार सब खत्म कर दिया खिलाफत के काम में लग के, वो पैसे लेते थे जो उनको उनके काम का मुआवजा बैतुल माल से मिलता था और बस, और वो बहुत थोड़ा होता था। एक दिन घर आए, पता नहीं कितने दिन बाद सफर से पहुंचे, बच्चों को बुलाया, गोद में बिठाया, प्यार किया, तो बच्चों के मुंह से प्यास की बदबू आई, हैरान हो गए कि इनके मुंह से प्यास की बदबू क्यों आ रही, अपनी बीवी से पूछा क्या बात है बच्चों के मुंह से प्यास की बदबू क्यों आ रही, उनकी बीवी ने कहा कि कई दिन से हम रोटी और प्याज खा रहे हैं। खलीफा, पूरी बिलाद इस्लामिया का खलीफा, उसके बच्चे प्यास से रोटी खा रहे, फिक्र में पड़ गए कि इसके अंदाजा हो गया कि घर के अंदर पैसे मेरे पूरे नहीं है जिससे हम बच्चों को सही तरह रख सकें। अपनी बीवी से कहा कि मैं इन बच्चों के लिए बहुत कुछ कर सकता था,
लेकिन इनकी आखिरत बर्बाद करके इनकी दुनिया को नहीं मैं बना सकता। क्या खूबसूरत जुमला कहा है, इनकी आखिरत को बर्बाद करके मैं इनकी दुनिया की तामीर नहीं कर सकता। आज हमारे यहां रिश्वतखोर यह कहता है कि मैं अगर रिश्वत नहीं लूंगा तो मेरे बच्चों का क्या बनेगा, मैं सूद पे काम नहीं करूंगा तो मेरे बच्चों का क्या बनेगा। वो ये नहीं सोचता कि बच्चों का मरने के बाद क्या बनेगा। ये बच्चों के साथ कोई मोहब्बत है कि अपने बच्चों को आग के अंगारे खिलाए, दूसरों की जेबें काट के, दूसरों के हक मार के, हराम और अल्लाह को नाराज करके अपने बच्चों को पाले कोई इंसान, उनको अनवा अकसाम की चीजें लाकर दे आखिरत की बुनियाद पर कि उनकी आखिरतें बर्बाद हो जाए, या आपके अंगारे घर में ला रहा है। इन्हीं का वाकया है, मैंने शायद पहले भी सुनाया था, ईद का इज्तमा था, खानदान के सारे बच्चे जमा, और खानदान भी मैंने कहा कि रईसों का खानदान, बादशाहों का खानदान। अब जब ईद के मौके पर पूरा खानदान जमा होता है तो बच्चे तो बच्चे होते हैं, अपनी चीजें दूसरों को दिखाना, दूसरों की चीजें देखना, कोई नए नए जूते, नए कपड़े, 10 चीजें जो होता है। ईद के इज्तमा में पूरे खानदान के बच्चे जमा हुए, इनके बच्चे भी गए। उस साल ये अपने बच्चों के लिए ईद का सूट नहीं बना सके थे नया, कोई बच्चों ने पुराने कपड़े पहने। इन्होंने देखा कि सब बच्चे नए नए कपड़ों में, नए नए इसमें, नई चीजें, नई नई अनबॉक्सिंग की चीजें। इन्होंने अपने बच्चों से कहा कि बेटा मुझे माफ कर देना, इस ईद के ऊपर मैं तुम लोगों के लिए कुछ नहीं कर सका। तो इनमें से एक बेटे ने कहा, हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के बेटे ने कहा कि अब्बा जान हमें कोई अफसोस नहीं, हमें फख्र है आपके ऊपर, हमें कोई अफसोस नहीं, हमें आप पर क्या है, फख्र है कि आपने हमारे खातिर अपनी आखिरत को बर्बाद नहीं किया, आपने हमारे खातिर अपनी आखिरत को बर्बाद नहीं किया। अब ये तरबियत भी तो बाप की है ना। आज हमारे यहां बच्चे पता नहीं क्या क्या कहें कि आपने मेरे लिए ये नहीं बनाया तो वो नहीं बनाया। हम तरबियत नहीं करते ना अपने बच्चों, हम अपने बच्चों के जहन नहीं बनाते। तो बच्चा कहता है बाप कि कोई बात नहीं अब्बा, हमें फखर है कि आपने हमारे खातिर आखिरत बर्बाद नहीं। आज हम लोग वाकई जायजा लेने की जरूरत है, मुझ समीत हम सबको, कि हम लोग अपनी दुनिया बनाने के लिए, अपना स्टेटस बरकरार रखने के लिए खानदान में, कि खानदान का जैसा स्टेटस है अपना स्टेटस हमारा ऐसा रहे, हम दुनिया का कौन सा नाजायज काम करने के लिए तैयार नहीं हो जाते। कितने बड़े बड़े गुनाह के काम हम करते हैं सिर्फ इसलिए कि हमें इस महल्ले में रहना है, हमें इस खानदान में रहना है, दूसरे के घर में यह है तो हमारे घर में भी यह आएगा, चाहे आखिरत बर्बाद हो या आखिरत कुछ भी हो, लेकिन दुनिया की चीजें पूरी होनी चाहिए। आज ये जहन है कि नहीं हमारे घरों का, आप बताइए। हमारा जहन, हमारे बच्चों का जहन, हमारी औरतों का जहन यही बना हुआ कि चीज आनी चाहिए चाहे आखिरत बर्बाद हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत इसी को फरमा रहे हैं कि जिसको बर्बाद करके, आखिरत को बर्बाद करके दुनिया जिसको तुम आबाद करने चले हो, ये तो वही बर्बाद की काबिल, ये तो होगी ही बर्बाद। आखिरत बर्बाद होने वाली चीज नहीं, वो तुमने अपने तर्ज अमल से बर्बाद कर दिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब की इस्लाह फरमाए। और हकीकत यह है कि यह सिर्फ दिल का काम है और मेरे और आपके अपना काम है, किसी के करने का काम नहीं, कि हमारा एक फोकस यह रहे हमेशा कि हमें अपनी आखिरत को बर्बाद नहीं करना। आखिरत को बाकी रखते हुए हम दुनिया में अपने लिए जो अच्छे से अच्छा हलाल कर सकें कोई ममानात नहीं करें, लेकिन आखिरत हमारा फोकस, ये आखिरत अल्लाह ताला हम सबका फोकस बना दे। हर चीज के मामले में पहले नंबर पर अल्लाह ताला हमारे पेश नजर हमारी आखिरत कर दे। कोई गुनाह हो जाए फौरन अल्लाह से माफी तलाफी करके मामले को दुनिया में खत्म कर ले। वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना। जो इंसान हमारे रास्ते में जिहाद करता है या जिन्होंने हमारे वास्ते मेहनत की, लनहदियन्नहुम सुबुलना, हम उसके लिए रास्तों को जरूर खोलेंगे।
यानी कोशिश करने का मतलब यह है कि जो इंसान हमारे रास्ते में कोशिश करेगा उसके लिए रास्ते खोलेंगे। रास्ते में कोशिश का क्या मतलब है? जो इंसान ये चाहेगा कि मैं नेकी का रास्ता इख्तियार करूं, मैं नेकी का क्या करूं, रास्ता इख्तियार करूं, गुनाहों को छोड़ूं, इरादा करेगा, कोशिश करेगा, अल्लाह रास्ता जरूर खोलेगा। ये वादा कलाम पाक में अल्लाह ने बयान किया। आदमी कोशिश ही नहीं, एक आदमी है वो दुकान पर झूठ भी बोलता है, धोखा भी देता है, दो नंबर का सामान भी रखता है। अब उसके दिल में आया कि ये भाई मैं अपनी जिंदगी से तौबा करता हूं, मैं भी ये नाजायज काम नहीं करूंगा। अल्लाह ताला फरमाते कोशिश करो, रास्ते हम खोलेंगे। आदमी सोचते मेरे पास तो भाग ही नहीं आएगा, पहला शैतान रास्ता कैसे जाता है, भाग नहीं आएगा। रिश्वतखोर सोचता है कि रिश्वत लेनी छोड़ दी, भाई मैं तो गाड़ी में पेट्रोल भी नहीं डाल सकता हलाल तनख्वाह के अंदर, शैतान का धोखा है। सब होगा, अल्लाह ताला सब करवाएंगे तुमसे। उसी तरह सफर करोगे इंशाल्लाह गाड़ी में जैसा पहले करते थे, उसी तरह खाओगे पियोगे अपने घर में जैसा पहले खाते पीते थे। ये वादा कलाम पाक में अल्लाह का है, मैं नहीं कह रहा, अल्लाह फरमा रहे हैं, बल्लजी जाहदू फीना, जो हमारे रास्ते में कोशिश करता है, लनहदियन्नहुम सुबुलना, उसके लिए रास्ते हम जरूर खोलेंगे। कई खानदानों को मैं जानता हूं जिन्होंने ये अहद किया, उनकी फैक्ट्रियां उनके कारोबार सब बैंकों से सूद पे कर्जे पे चलते थे। उनको समझाया, उन्होंने कहा ठीक है आज से छोड़ देंगे, लेकिन कहते थे हमारी फैक्ट्रियां बंद हो जाएंगी। उलमा ने उनको फरमाया कि नहीं होंगी, इसी तरह चलेंगी इंशाल्लाह, इससे अच्छी चलेंगी, घर भी इससे अच्छे चलेंगे, कारोबार भी इससे अच्छे चलेंगे, सब नेमतें मिलेंगी, लेकिन हराम को छोड़ो। छोड़ दिया, पहले से अच्छे हो गए और मुतमईन हो गए। हराम की नहुसत होती है ना, बेचमिनानी, उससे बचो। कोई औरत ये कहती है मैं बुरका छोड़ दूंगी, मैं अगर यानी बुरका पहनना शुरू कर दूंगी तो मुआशरे में मेरी नाक कट जाएगी, लोग मिलना छोड़ देंगे। अल्लाह ताला फरमाते मैं रास्ता खोलूंगा, तुमको अमल तो करो, फिर देखो कौन तुमसे मिलना छोड़ता है, कौन तुमसे खत्म होता है। कुछ नहीं होता, पहले से ज्यादा लोग मोहब्बत करेंगे, पहले से ज्यादा लोग ताल्लुक रखेंगे, पहले से ज्यादा अल्लाह इज्जत देंगे। ये हमारे ये आयत कलाम पाक की याद रखने के काबिल है कि जो इंसान हमारे वास्ते कोशिशें करता है, मेहनत करता है, मुजाहदे करता है, लनहदियन्नहुम सुबुलना, उसके लिए हम रास्ते खोलते। रास्ता बंद नहीं होगा, रास्ता खुलेगा। हां, हराम को छोड़ो, अल्लाह के लिए छोड़ो, मेहनत करो, फिर देखो अल्लाह ताला क्या नवाजते। ये एक मिसाल नहीं, आप गिन नहीं सकते इतनी मिसालें। और फिर आगे फरमाया वा इन्नल्लाह लमअल मुहसिनीन, अल्लाह ताला नेकी करने वालों के साथ होता है। अल्लाह ताला किसके साथ होता है? नेकियां करने वालों के साथ अल्लाह होता है। जो इंसान जितनी नेकियां करेगा उतना अल्लाह उसके साथ होगा। इन्नल्लाह लमअल मुहसिनीन, अल्लाह ताला नेकियां करने वालों के साथ होता है। अल्लाह हजरत मुफ्ती साहब रहमतुल्लाह अलैह ने मारिफुल कुरान में फरमाया, मैं वो हिस्सा पढ़ देता हूं, हजरत ने बड़ी मुख्तसर सी बात लिखी है। हजरत ने फरमाया जिहाद के असली माना इस आयत को लिखकर वल्लजीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना लिख के हजरत ने लिखा, जिहाद के असली माना दीन में पेश आने वाली रुकावटों के दूर करने में अपनी पूरी तमानाई सर्फ करने के हैं। यह है जिहाद, जोहद जिससे निकला, कोशिश मेहनत। दीन के रास्ते में आने वाली रुकावटें हैं, उस रुकावटों को हटाना यह है जहाद। इसमें वो रुकावटें भी दाखिल है जो कुफ्फार व फुज्जार की तरफ से पेश आती है। कुफ्फार से जंग मुकातला इसका आला फर्द है, यानी वो भी मुरादे के अंदर जंग मुराद ली जाए, जिहाद मुराद लिया जाए, वो भी ले सकते हैं। और वो रुकावटें भी दाखिल है जो अपने नफ्स और शैतान की तरफ से पेश आती है। जिहाद की दो किस्में, एक जिहाद की किस्म है जिहाद करना, और दूसरी जिहाद की किस्म है अपने नफ्स पर काबू पाते हुए दीन के रास्ते में हाइल रुकावटों को तय करना, दीन के रास्ते में हाइल रुकावटों को अबूर करना, ये भी जिहाद। जिसको फरमाया कि जिहाद फिर नफ्स, अपने नफ्स से जिहाद करना, अपनी ख्वाहिशा से जिहाद करना। आगे फरमाते हैं मुफ्ती साहब, जिहाद की इन दोनों किस्मों पर इस आयत में यह वादा है, दोनों किस्मों से क्या कुफ्फार के साथ लड़ो या अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद करो, इसमें यह वादा है कि हम जिहाद करने वालों को अपने रास्तों को हिदायत करते हैं, अपने रास्ते की हिदायत करते हैं।
یعنی جن مواقع میں خیر و شر یا حق و باطل یا نفع و ضرر میں التباس ہوتا ہے، عقل مند انسان سوچتا ہے کہ کس راہ کو اختیار کروں، ایسے مواقع میں اللہ تعالیٰ اپنے راہ میں جہاد کرنے والوں کو صحیح سیدھی بے خطر راہ بتا دیتے ہیں، یعنی ان کے قلوب کو اسی طرح پھیر دیتے ہیں جن میں ان کے لیے خیر و برکت ہو۔ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ نے اس آیت کی تفسیر میں فرمایا کہ اللہ کی طرف سے جو علم لوگوں کو دیا گیا ہے، جو لوگ اپنے علم پر عمل کرنے میں جہاد کرتے ہیں، اپنے علم پر عمل کرنا اس کے لیے کوششیں کرتے ہیں، ہم ان پر دوسرے علوم بھی منکشف کر دیتے ہیں، کھول دیتے ہیں جو اب تک حاصل نہیں ہوئے۔ بس اتنی بات ہے بھائی، یہاں پر سورہ عنکبوت ختم ہو گئی۔ اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ان قرآن پاک کی تمام برکتیں، مغفرتیں، رحمتیں اللہ تعالی ہم سب کو عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم۔ ربنا ظلمنا انفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، اصلح لنا شأننا کلہ ولا تکلنا الی انفسنا طرفۃ عین۔ یا اللہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ تمام صغیر کبیرہ گناہوں کی مغفرت فرما، یا اللہ ہر طرح کی عافیت عطا فرما، دین اور دنیا کی ہر خیر عطا فرما، اس کے ہر شر سے ہماری حفاظت فرما۔ یا رب کریم ہر طرح کی عافیت نصیب فرما، تمام بیماروں کو یا اللہ یا رب کریم شفاء کامل نصیب فرما۔ یا اللہ ہم کو دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، ایمان کامل پر خاتمہ نصیب فرما، ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب اللهم صل على محمد۔